नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। सृष्ट ट्रफलाइन प्रभाव में राज्य में जारी रही काल बैशाखी। गत 24 घंटा मध्य राज्यर अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा होता बेले राज्यर भद्रक बालेश्वर पुरी सोनपुर और जगतसिंहपुर जिलागुड़िक प्रबल अति प्रबल घड़घड़ी सह वर्षा देखा मिली। सेपटे आज अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। विशेषकर 12 ରୁ 13 जिले में आज घड़घड़ी सह वज्रपात और वर्षा देखा मिल से पाणीपाग विभाग पक्षर कड़ा सतर्क सूचना जारी होती। सहित आसंता काली किसी जिले में घड़घड़ी सह वर्षा देखा मिल से अधिकांश जिला येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। तेज कौन रही आज पाणीपाग को नहीं नुआ रिपोर्ट ए सहित आपण अंचल में गतकाली वर्षा होती कि निश्चय कमेंट रे जणाई दिंतु। तासो वीडियो भल लगे लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन को दबाई रखु। आम जिते भी पाणीपाग जंत ताजा अपडेट नहीं आसू आपण सर्वप्रथम देखिपारे। तेज भारतीय पाणीपाग विभाग मिलता नुआ सूचना अनुसार राज्य में कालबैशाखी प्रभाव जो अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा देखा मिली। स्थिति आहरी 4 दिन रहा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी होती। तेज आज जो सब जिला को येलो वार्निंग जारी होती से जिला रही मयूरभंज भद्रक बालेश्वर जाजपुर केउंझर ढेंकानाल अनुगुल बौद्ध कंधमाल कलाहांडी नुआपड़ा रायगड़ा और बलांगीर जहाँकि 12 ରୁ 13 जिला आज येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। तेज यू जिला घड़घड़ी सह वज्रपात देखा मिल हाल्का वर्षा कि मध्यम धरण वर्षा होगा पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी होती। सेपटे विभाग पक्षर सूचना दी जाए कि यही सब जिला गोटे कि 2ଟି स्थान में प्रबल अति प्रबल घड़घड़ी सह वज्रपात और कालबैशाखी झड़र संभावना रही। यह पवन बेग घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर बहिबा नहीं सूचना दी जाए। सेपटे आसंता काली किसी जिले में घड़घड़ी सह वर्षा देखा मिल विशेषकर बालेश्वर भद्रक मयूरभंज जाजपुर और गजपति जिला कड़ा सतर्क सूचना जारी होती जहाँकि प्रबल अति प्रबल वर्षा देखा मिले। बिजुली घड़घड़ी सहित पवन बेग घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर बहिबा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाए। भुवनेश्वर पुरी खुर्धा कटक ढेंकानाल अनुगुल कंधमाल कलाहांडी रायगड़ा नवरंगपुर कोरापुट मालकानगिरी सह गंजाम बौद्ध नवरंगपुर सुंदरगढ़ केउंझर जाजपुर और केन्द्रापड़ा जिला येलो वार्निंग जारी होती। यह जिला गोटे कि 2ଟି स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा और वज्रपात देखा मिले पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी होती। सेपटे राज्य में गत 24 घंटा मध्य भद्रक 82 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होता बेले बालेश्वर में सर्वाधिक 80 मिलीमीटर, पुरी में 70 मिलीमीटर, यह सोनपुर में 68 मिलीमीटर, जगतसिंहपुर में 51 मिलीमीटर सह केउंझर में 50 मिलीमीटर सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड होती। आहरी किसी जिलागुड़िक रही जहाँकि 41 मिलीमीटर सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड कर